ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. انسان کی یہ زندگی بڑی مختصر ہے، جتنی مختصر ہے اتنی ہی بے اعتباری بھی ہے، پتہ نہیں کب ختم ہو جائے. ہر چیز کی گارنٹی ہے، موبائل بنانے والا گارنٹی دیتا ہے کہ ایک سال تک یہ خراب نہیں ہوگا، گاڑی والا گاڑی بناتا ہے گارنٹی دیتا ہے اس کا انجن 5 سال تک کی گارنٹی ہے ٹوئٹا کمپنی کی، خراب نہیں ہوگا. بنانے والے کی 5 لمحے کی بھی گارنٹی نہیں ہے. اس زندگی نے بڑی جلدی ختم ہو جانا ہے، اور اگر یہ زندگی ختم ہونے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانے کا سسٹم نہ ہو پھر انسان آزاد ہے، اپنی زندگی میں جو چاہے کرے مزے کرے. لیکن اگر دل یہ گواہی دے کہ اپنی مرضی سے اس دنیا میں نہ آیا ہوں نہ اپنی مرضی سے اس دنیا سے جانا ہے، بھیجنے والا اللہ ہے، واپس لے جانے والا بھی اللہ ہے، اور وہ کہہ رہا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ گمان کیا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا، کوئی مقصد نہیں ہے، اور تم نے لوٹ کر ہماری طرف واپس نہیں آنا؟ کیا تمہارا یہ گمان ہے؟ بے عقل بچہ وہ بے مقصد کام کرتا ہے، ایسے کام کرتا ہے جس کام کا کوئی مقصد نہ ہو، لیکن جس کے پاس عقل ہوتی ہے وہ کبھی بے مقصد کام نہیں کرتا. آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھتے ہوں گے، وہ اپنا گھر بناتے ہیں، ریت کے اندر بیٹھ کے پاؤں پہ مٹی ڈالتے ہیں، گھروندے بناتے ہیں، کھیلتے ہیں، 3-4-5 گھنٹے لگاتے ہیں، اور جاتے ہوئے پاؤں کی ٹھوکر سے سب گرا جاتے ہیں. ہوتا ہے نا سر؟ کیوں؟ بچے ہیں، عقل نہیں ہے. کیا عقل مند آدمی کو ایسا کرتا؟ آپ میں سے کوئی کسی ایسی کمپنی میں جاب کرے گا جہاں سیلری نہ ملے، مہینے کے بعد آپ سے کہیں تھینک یو، آپ نے بہت محنت کی، تھینک یو، لیکن نو سیلری، نو منی، نو ریال، نو ڈالر، کہ بھاڑ میں گیا تو اور تیری کمپنی، میں نے 1 مہینے جو کام کیا مجھے کیا ملا؟ کامن سینس کی باتیں ہیں نا. اے پیارے بھائی، اس خالق نے یہ آسمان بنایا، یہ زمین بچھائی، یہ دریا چلائے، یہ نہریں بہائی، یہ سمندر بنایا، یہ پہاڑ کی کیلیں میخے اس زمین میں گاڑی، میرے لیے خوبصورت رزق کا بندوبست کیا، پھل فروٹ اگائے. یہ جسم مٹی سے بنا ہے، اس جسم کی ضروریات اللہ نے اس مٹی سے پوری کی ہیں. گندم چاول کہاں سے اگتے ہیں؟ اس زمین سے. فروٹ، بادام، اخروٹ، چلغوزے اس زمین سے. جسم زمین سے بنا ہے نا، اس کی ساری ضروریات اللہ زمین سے پوری کر رہا ہے. روح کہاں سے آئی ہے؟ اللہ کی طرف سے. اس روح کی ضروریات بھی کہاں سے پوری ہوئی؟ اللہ کی طرف سے. یہ بیکار نہیں ہے، اس کا مقصد ہے، اور مالک مقصد بیان کرتا ہے وما خلقت الجن والانس الا جی لیعبدون او لیلعبون لیعبدون. میں نے جن اور انسان کو پیدا کیا ہے اس لیے کہ اس دنیا میں جا کے یہ میری عبادت کریں، کھیل کود کے لیے پیدا نہیں ہوئے. یہ زندگی مجھے اور آپ کو ملی ہے کیوں؟ ہمارے بابا آدم علیہ السلام کو اللہ نے گفٹ میں جنت دی تھی، مفت میں جنت دی، پیدا کیا جنت دے دی،
जन्नत में दिल नहीं लगा हमारे बाबा का, अम्मा हवा को पैदा करके बेगम भी दे दी और कहा जाओ मज़े करो इस जन्नत में रहो, मुफ्त में जन्नत मिली। एक गुनाह हुआ इस धरती पे आए, अब दोबारा उस जन्नत को कमाने के लिए अल्लाह ने ये ज़िंदगी दी कि पहले गिफ्ट था अब गिफ्ट नहीं है। अभी ज़िंदगी के मकसद को पहचान लोगे, मेहनत कर लोगे, आखरत कमा लोगे तो वापस फिर इस जन्नत में दाखिल हो जाओगे। और अगर ये दुनिया जिस तरह हम समझते हैं इस दुनिया को, हमारी अक्सरियत इल्ला मन रहम रब्बी, उनकी कैफियत क्या है, खाना पीना, बच्चे पैदा करना, सो जाना, कल के लिए सामान स्टॉक कर लेना, यही ज़िंदगी है ना। दोबारा दोहराऊँ, खाना पीना, बच्चे पैदा करना, सो जाना, कल के लिए सामान इकट्ठा करके घर ले आना, अगर यही ज़िंदगी हमारी है तो गधे में और इंसान में क्या डिफरेंस है, डोंकी में और एक मैन में क्या डिफरेंस है? वो क्या करता है, गधा खाता है, पीता है, बच्चे पैदा करता है, सो जाता है, सामान गधे अपनी कमर पर उठा के ला के घर ले आता है। नहीं, मेरा और आपका मकसद कुछ और है, और वो मकसद ये है कि ये सारी कायनात अल्लाह ने मेरे लिए बनाई है, मुझे अपने लिए बनाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस अगर मेरी और आपकी अकल में आ जाए, समझ आ जाए, दिल यकीन की दुनिया में उस हदीस को तस्लीम कर ले, हमारी पूरी ज़िंदगी चेंज हो जाएगी। आपने फरमाया अद्दुनिया सिजनुल मुमिन, दुनिया मोमिन के लिए जेल है। अल्लाह हम में से किसी को जेल की आजमाइश में ना डाले। जेल में क्या होता है, ना अपनी मर्जी से खाना मिलता है। जेल में कह सकते हैं जेलर को आज समोसे पकोड़े को दिल कर रहा है, बारिश हो रही है तो ज़रा समोसे पकोड़े ला दीजिए, देखा दाल लब्बे की दाल खाए तो बैकी शमेशी पकोड़े ले आए। जेल में बैठे हो, खाला जी के घर में नहीं बैठे, जेल में इंसान कैद है, जो खाने को मिलेगा वो खाना है, जब वो पानी देंगे तब पीना है, जब आपकी वो हथकड़ियाँ उतार देंगे बाहर आउटिंग के लिए तब जाना है, अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में मोमिन की पूरी जिंदगी बयान करते फरमाया अद्दुनिया सिजनुल मुमिन, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है। अपनी मर्जी मोमिन की नहीं है, खालिक की मर्जी है। अपनी कोई तमन्ना मोमिन की नहीं है, जो खालिक ने हलाल किया वो हमारे लिए हलाल है, जिसको खालिक ने हराम किया वो हमारे लिए हराम है। हम अपनी मर्जी से दुनिया में कुछ नहीं कर सकते। वल जन्नतुल काफिर, काफिर के लिए दुनिया जन्नत है। वो शराब पिए, वो जिना करे, वो सुअर खाए, वो कुत्ता खाए, वो बिल्ला खाए, वो हलाल खाए, वो हराम खाए, वो खाए ना खाए, जो मर्जी करे, उसके लिए यही जन्नत है। और हमारे लिए ये जहन्नम, हमारे लिए ये जेल, हमारे लिए ये कैद खाना है कि इस कैद खाने में हमने अपने मालिक को राज़ी करना है। और मालिक हमारा इतना रहमान और रहीम है, इतना प्यारा है, इतनी माँ अपने बेटे से मोहब्बत नहीं करती जितना अल्लाह अपने बंदे से मोहब्बत करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक औरत को देखते हैं जिसका बच्चा गुम गया, वो बच्चे को तलाश करती फिरती है, जब मिल जाता है छाती से लगाती है, फीड करवाती है, चूमती है, चाटती है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये माँ अपने इस बच्चे को आग में फेंक देगी? फरमाया नहीं। ये माँ तो अपने इस बच्चे के लिए पागल हो रही थी, ये कैसे आग में फेंक सकती है? कहा अल्लाह की कसम ये माँ अपने बेटे से वो प्यार नहीं करती जो खालिक अपनी मखलूक से प्यार करता है। वो रहमान है, वो रहीम है, वो अजीज है, वो करीम है, उसने इतनी रहमतें की है। वो फरमाता है यबना आदम, आदम के बेटे लो बलगत ज़नूबुका अनान समा, तेरे गुनाह इतने हो जाएं कि ज़मीन पे रखे ज़मीन भरती जाए, तेरे गुनाह इस ज़मीन और आसमान के खला को जो 500 साल की मुसाफत के बराबर है तू भर दे अपने गुनाहों से, फिर तुम लखीतनी, तेरी और मेरी मुलाकात हो जाए एक शर्त के साथ। हाय इंसान, तू इस शर्त को भी पूरा ना कर सके तो तुझे कौन अक्लमंद कहेगा? मालिक फरमाता है जो मर्जी गुनाह हो, जिना, चोरी, डाका, शराब, सब दुनिया के गुनाह कर लिए, जमीन और आसमान का गैप तुम्हारा गुनाहों से भर गया, तुम लखीतनी, फिर तेरी मेरी मुलाकात का दिन आया एक शर्त के साथ, इस सारे गुनाहों के बंडल में एक गुनाह ना हो। कितने गुनाह ना हो? एक गुनाह। वो क्या? तूने अल्लाह के साथ किसी को उसका पार्टनर ना बनाया हो। मैं सारे गुनाहों को माफी नहीं, मैं सारे गुनाहों को नेकी बना के तेरे हवाले कर दूंगा, वला उबाली, मुझे परवाह भी नहीं होगी। एक शर्त है बस, कभी किसी को मेरा पार्टनर ना बनाना, ना मेरी जात में, ना मेरी सिफात में, ना मेरी इबादत में। मैं तन्हा हूं, यकता हूं, कुल हू अल्लाहु अहद,
अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। मैं तन्हा हूँ, बेनियाज हूँ, ना मैंने किसी को जना है, ना मैं जना गया हूँ, ना मेरी औलाद है, ना मेरे माँ बाप हैं। इस यकीन को अपने दिल में बिठा के एक शिर्क से बचता हुआ मेरे पास आ जाना, तेरे सारे गुनाहों को माफ करके मैं तुझे अपनी जन्नतों का वारिस बना दूंगा। वो जन्नत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम पूछते हैं, सही मुस्लिम में यह रिवायत है, ऐ अल्लाह तेरे आखिरी जन्नती का क्या हाल होगा, कैसा जन्नती होगा, कहीं सबसे आखिर में गिरता पड़ता बचता पुल से रात को क्रॉस करेगा, मुड़ के जहन्नम को देखेगा, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे इससे बचा दिया। आखिरी जन्नती जन्नत में जा रहा है, जब ये जहन्नम से बच के पुलसरात के अजाबों से बच के बाहर आएगा, अल्लाह इसके लिए एक दरख्त नमोदार करेगा बड़ा खूबसूरत, ये उसको देखता रहेगा, दिल में इसकी आएगी काश मैं इस दरख्त के नीचे चला जाऊँ, ये कहेगा अल्लाह मुझे भी इस दरख्त की छाँव में बिठा दे, इसका फल खाऊँ, इसका पानी पीऊँ, इसकी छाँव में बैठूँ। अल्लाह मालिक फरमाएगा, बंदे मैंने तुझे अगर ये दे दिया तेरी डिमांड और बढ़ेगी, तो मज़ीद मांगना शुरू कर देगा, अल्लाह नहीं नहीं ये दे छोड़ो ना, फिर और कुछ ना मांगना, ये तो दे छोड़ो ना, पहली बात तो पहला सवाल तो पूरा हो ना, अल्लाह उसके नीचे बिठा देगा। थोड़ी देर के बाद कुछ फासले पर नया दरख्त नमोदार होगा, ये थोड़ी देर तो कोशिश करेगा कि मैंने वादा किया, एग्रीमेंट किया मैं नहीं, लेकिन एक ऐसी चीज़ देख चुका है कि सब्र नहीं है, अल्लाह मालिक वो दरख्त जो है ना अब मुझे उसके नीचे, अल्लाह कहा अभी तूने वादा नहीं किया था, कहा बस ये आखिरी बात और नहीं कुछ मांगता, इसके नीचे पहुँचा दे, अल्लाह कहा जोल जोल बैठ जाके वहाँ, उसके नीचे बैठ जाएगा। जन्नत के दरवाजे पे एक और दरख्त नमोदार होगा, बावजूद इंतहाई बर्दाश्त के नहीं रह सकेगा, कहेगा अल्लाह वो आखिरी आखिरी तेरी इज्जत की कसम आखिरी बात बस ये दरख्त, अल्लाह कहेगा जाओ उसके नीचे बैठ जा, अभी अहले जन्नत को देख रहा है, जन्नत की नेमतों को देख रहा है। मैं भी रियाज से आया हूँ, हम रियाज से मक्का के लिए ट्रैवल करते हैं, माजी साहब को रास्ते में बता रहा था अपने भाई को, तो रेत के टीले शुरू होते हैं, 1000 किलोमीटर तक रेत ही रेत नज़र आता है, कुछ नज़र नहीं आता। आपके यूरोप में आए हैं, कहीं दरख्त हैं, कहीं बादल हैं, कहीं बारिश है, तो एक अजीब सा आँखों को सुकून मिलता है। अरे भाई जन्नत वो है जिसको किसी आँख ने देखा नहीं है, किसी कान ने उसकी सिफात को सुना नहीं है, किसी दिल के किसी दिमाग के दरीचों पर उसकी खबर नहीं पड़ी है, वो उस जन्नत को देख रहा है, पागल हो रहा है, कहेगा अल्लाह मुझे जन्नत दे दे, अल्लाह कहेगा जा जन्नत में। हदीस में आता है जब ये जन्नत की तरफ जाएगा ना, खुय्यिला इलैहि अन्नहा मलआ, इसके दिल में गुमान पैदा होगा कि जन्नत में कहाँ जाऊँ, जन्नत तो भर गई, हूरों की शादियाँ हो गई, महल्लात पे कब्जा हो गया, कोई चीज़ बाकी नहीं बची, ये वापस आ जाएगा, अल्लाह जन्नत में कहाँ जाऊँ, उधर तो कोई शय भी नहीं ना, जन्नत बुक हो गई है। अल्लाह कहेगा मेरे बंदे अतरवा, क्या तू राजी होगा इस बात पे, तेरे लिए इतनी बड़ी जन्नत दूं जितनी बड़ी दुनिया के किसी बादशाह की पूरी स्टेट हुआ करती है। अल्लाह राजी हूँ, मालिक फरमाएगा ये जन्नत तेरे लिए, व मिस्लु ज़ालिक व मिस्लु ज़ालिक, एक और जन्नत एक और जन्नत एक और जन्नत एक और जन्नत, 5 जन्नतें तेरी, क्योंकि अल्लाह मैं राजी हो गया, कहा इस तरह की 10 जन्नतें मैं तुझे और देता हूँ, क्योंकि अल्लाह मैं राजी हो गया। अल्लाह की तरह मांग क्या मांगता, डिमांड कर, अब इतनी बड़ी जन्नत तो मिल गई ना, अब ये अपने दिल में अल्लाह ये भी दे दे ये भी दे दे ये भी दे दे ये भी दे दे मांगता शुरू हो जाएगा, इसकी ज़ुबान खुश्क हो जाएगी, तमन्नाएं ख़त्म हो जाएंगी, अल्लाह इसको अपनी नेमतें याद करवाएगा याद करवाएगा। अवला तुरीदु कज़ा सल मिन्नी अब्दी कज़ा, बंदे ये मांग ले बंदे ये मांग ले, तुझे वो नेमत नहीं चाहिए, अल्लाह हाँ ये भी दे दे ये भी दे दे ये भी दे दे। सुभानअल्लाह, उस रहमान और रहीम मौला को छोड़ के गैरों के दर पे गिरने वालों, तुम्हारी अकल कहाँ फौत हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम कहेंगे अल्लाह ये आखिरी जन्नती है, कहाँ ये मेरा आखिरी जन्नती, कहा जो सबसे पहला और आला जन्नती है उसका क्या हाल है, कहा वो तो वो जन्नती है उसको मैंने वो कुछ देना है जिसका तसव्वुर किसी दिल दिमाग पे नहीं आया, जिसको किसी आँख ने देखा नहीं है, जिसको किसी कान ने सुना नहीं है। इतना रहमान अल्लाह, इतना रहीम अल्लाह, इतनी मोहब्बत करने वाला अल्लाह, इतना ज्यादा इनाम देने वाला अल्लाह, वो इस जन्नत में आने के लिए शर्त लगा रहा है, बंदे ये जन्नत तुझे मिलेगी, शर्त क्या है,
ثم لقيتني جب تیری اور میری ملاقات ہو تو لا تشرک باللہ شیئا اس اصول پہ قائم رہنا تو کبھی میرے ساتھ شرک نہ کرتا ہوا اگر میرے پاس آ گیا تیری زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دوں گا تیری دنیا بھر کی خطاؤں کو معاف کر دوں گا وہ اللہ ایک شخص نے 99 مرڈر کیے 99 مرڈر 99 بندے مارے پھر کسی سے پوچھا جی میں نے اتنے بندے مارے ہیں کیا میرے لیے معافی ہے کہا نے 100 چوہے کھا کے بلی اجنو چل لی کے پہ کر دے ہو جی تواڈے واسطے معافی نہ ہو سی انہوں نے کہا چلو میں تے جانا ہی جانا مجھے تسی کیوں لگے پھر دیو تلوار کڈی سینچری پوری اس کو بھی مار دیا پھر کسی سے پوچھا میں نے 100 بندے مارے ہیں سینچری معافی ہے کہا ہاں ایک شرط ہے معافی کی یہ برا ماحول یہ گندی سوسائٹی یہ بیڈ فرینڈز چھوڑ دو ان کو نکل جاؤ یہاں سے وہ بستی اللہ والوں کی ہے وہاں جا کے رو اپنی بستی سے نکلتا ہے موت کا فرشتہ آ کے دبوچنے کے لیے پہنچ جاتا ہے جنت والے فرشتے بھی آگے روح قبض کر ہمارا ہے جہنمی آگے ہمارا ہے ہم جہنم میں لے کے جائیں گے جنت والے کہتے ہیں جنت میں لے کے جائیں گے بحث ہو گئی فیصلہ مالک کے دربار میں بلند ہوا اللہ کیا کریں مالک کو پتا تھا کہ ابھی میرا بندہ نکلا ہے کہا پیمائش کرو اگر زمین اس کی جدھر جا رہا تھا اچھی سوسائٹی وہ قریب ہے تو جنت میں جائے گا بری سوسائٹی 100 بندوں کا مرڈر جہاں کیا تھا وہ قریب ہے تو جہنم میں جائے گا رحمان کی رحمتوں پہ قربان جاؤں زمین پہ وحی اتار کے کہا نیک بستی میرے بندے کے تھوڑی قریب ہو جا بری بستی میرے بندے سے پیچھے ہٹ جا پیمائش ہوئی ایک بالشت وہ قریب نکلی مولا نے جنت عطا فرما دی اب وہ شرط لگا رہا ہے شرک نہ کرنا کبھی میری ذات میں کسی کو پارٹنر نہ بنانا جیسے کچھ لوگوں نے کہا عیسیٰ بن اللہ عیسیٰ بیٹا ہے اللہ کا کچھ نے کہا عزیر بن اللہ عزیر بیٹا ہے اللہ کا اور اللہ نے کہا تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا قریب ہے آسمان پھٹ جائے زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے ان دعوا للرحمن ولدا ظالموں نے اللہ کا بیٹا بنا لیا قل هو الله احد اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے اللہ کی ذات کا کوئی پارٹنر نہیں ہے کچھ لوگوں نے یہ جرم کیا تو ہم کلمہ پڑھنے والوں نے بھی جرم کے اندر پاؤں پیچھے نہیں رکھا انہوں نے بھی نعرے مارنے شروع کر دیا الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ آپ نہیں سمجھتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتو اتو بشر سن وچو وچو نور سن بظاہر بشر تھے حقیقت میں بشر نہیں تھے بلکہ اللہ کے نور کا ٹکڑا تھے ارے بھائی جو اللہ کے نور کا ٹکڑا ہوا تو وہ کیا ہوا اللہ نہ ہوا عقل یہ کاغذ ہے اس کاغذ میں سے یہ کاغذ میں نے الگ کر دیا یہ کاغذ اب کتنے کاغذ ہو گئے میرے پاس جی ایک اے نے ایک کاغذ نے یا دودھ دے یہ بکری تو نہیں بن گیا کاغذ ہی رہا نا جنس تو چینج نہیں ہوئی نا ایک ہی رہی دو ہونے کے بعد دونوں کی چیز تو ایک رہی اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے مثال دی ہے آپ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور میں سے نور ہے تو پھر کتنے ہوئے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور میں سے اللہ ہوئے تو اللہ کا نور ہی رہے نا مخلوق تو نہیں خالق کا نور ہے تو پھر مجھے بتائیے طائف میں پتھر کس کو پڑ رہے تھے پھر مجھے بتائیے کس کے کندھے پہ اونٹ کی اوجڑی پھینکی گئی تھی پھر مجھے بتائیے کس کے گلے میں کپڑا ڈال کے کفار نے ایسا بھیجا تھا کہ آپ کی آنکھیں مبارک ابل پڑی تھی ابو بکر نے آ کے اس کافر کو دھکا دے کے گرایا تھا اور کہا تھا اس کو اس لیے قتل کرتے ہو اس کا یہ جرم ہے کہ یہ کہتا ہے کہ میرا اللہ ایک ہے وہ کون تھا جس کی بیٹیوں کو ابو لہب کے بیٹے گھر بیٹھے طلاق دے گئے تھے وہ کون تھا جو ابو بکر کے پیچھے سوار ہو کر ہجرت کے لیے غاروں میں چھپے تھے وہ کون تھے اللہ تھا یا رسول اللہ تھا صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے نور کے ٹکڑے تھے یا اللہ کے بندے تھے اس لیے پیارے حبیب نے فرمایا تھا میں اللہ کا بندہ ہوں مجھے اللہ کا بندہ کہنا مجھے اللہ کا رسول کہنا لا تترونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم جیسے عیسائیوں نے عیسی ابن مریم کو اٹھا کر اللہ کا بیٹا کہا تم یہ جرم نہ کرنا انا عبدہ ورسولہ میں اللہ کا بندہ ہوں میں اس کا رسول ہوں شرک نہ کرنا اللہ کی ذات میں اللہ کی صفات میں شرک نہ کرنا جو صفت اللہ کی ہے الرحمن علی العرش استوى رحمان اپنے عرش پہ ہے رحمان مدد کرتا ہے رحمان عزت دیتا ہے رحمان کی قدرت نے پوری دنیا کو گھیرا ہوا ہے اس کے علم نے اس کی حکومت نے اس کے کنٹرول نے پوری دنیا کو ایسے گھیرا ہے کالی سیاہ چیونٹی کالی رات میں کالے پہاڑ کی جڑ میں چلتی ہے رحمان اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے اس کو دیکھتا بھی ہے اس کو رزق دیتا بھی ہے اس کے پاؤں کی آہٹ کو اپنے عرش پہ سنتا بھی ہے وہ رحمان ہے اس کی صفات میں کوئی شریک نہیں وہ رحمان ہے اس کی عبادت میں کوئی شریک نہیں جو کام عبادت ہے خالص اللہ کا اس میں کسی اور کو حصہ دار
नहीं बनाया जा सकता, वो खालिस हक है अल्लाह का। सजदा इबादत है, कुरान हकीम में अल्लाह का हुक्म है वस्जुद वक्तरिब, सजदा कर अल्लाह के करीब हो। जब ये सजदा आपने और मैंने तस्लीम कर लिया इबादत है, अब ये किसी कब्र पे नहीं होगा, किसी मंदिर पे नहीं होगा, किसी पीर साहब को नहीं होगा, किसी शाह साहब को, हजरत जी को, मुर्शद जी को नहीं होगा। क्यों? ये काम खालिस है मेरे अल्लाह के लिए। वरकऊ मअर राकईन, रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। जब आपने और मैंने मान लिया कि ये रुकू करना इबादत है और ये हक है खालिस अल्लाह का, तो किसी शाह जी को, पीर जी को, हजरत जी के, उसके पाँव चूमने के लिए, उसके पाँव पकड़ने के लिए कोड़ा होके रुकू करने की शरण इजाजत नहीं है। क्यों? ये अल्लाह का हक है। जब ये कहो ना ए जी बुजुर्गानु नहीं मानते, बड़े गुस्ताख ने, मैं आपको मिसाल देके समझाता हूं ताकि बात दिल में उतर जाए। जब इंसान निकाह करके लाता है बीवी को घर में, तो वो बीवी किसकी इज्जत होती है, वो किसकी गैरत होती है? खामिंद की? या खामिंद की है ना, अकेले उसकी, उसमें कोई पार्टनर, कोई हिस्सादार? दुनिया की हर चीज़ में पार्टनरशिप हो सकती है, इज्जत में पार्टनर किसी को नहीं बनाया जा सकता। दो भाई मिलके कह सकते हैं जी वो पैसे कोई ना जी करने, गड्डी के नया जी, टैक्सी के नया, सवेरे तुसा पे चला सो, शामी असा पे चला सा, करते हो ना, गाड़ी में पार्टनर हो सकता है। मकान, वो जी पैसे नहीं है, दो मंजिला मकान ले लो, चलो ऊपर वाले पोर्शन में आप रहेंगे, नीचे वाले मैं रहूँगा, पार्टनर हो सकता है। मोबाइल, पार्टनर हो सकता है। दुनिया की ए टू जेड चीज़ों में पार्टनरशिप हो सकती है, इज्जत में पार्टनरशिप। कभी किसी ने ये फैसला किया जी चलो जी वो पैसे कोई नहीं है, खर्चा बहुत है, तो एक लड़की से दो भाई मिलकर शादी कर लेते हैं, जब मैं ड्यूटी पर होऊंगा तो आपकी बीवी, जब मैं आऊँगा आप ड्यूटी पर जाएंगे तो मेरी बीवी, ऐसे हो सकता है? नहीं हो सकता। इज्जत गैरत में किसी की शराकत? अच्छा भाई की शराकत हो सकती है, सगे भाई की शराकत? सगे भाई की भी नहीं हो सकती, किसी की नहीं, वो खास मेरी है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, आप बेगम को घर में लेके आए, अब घर में लाने के बाद तारुफ करवाते हैं जी ये आपके ससुर हैं, ये आपके देवर हैं, ये आपके जेठ हैं, आपके जिम्मे हैं, इनको कपड़े इस्त्री करके देना, कपड़े धो के देना, रोटी बना के देना, सुबह ड्यूटी पे जाते हैं अबू आपने इनको नाश्ता बना के देना, ये सब ड्यूटी लगाते हो ना, बेगम को बताते हो। वैसे आजकल बेग में सिर्फ खामिदों को भी दे दें तो अल्लाह उन पर रहमत फरमाए, तो देवर जेठ तो पुरानी बात है, मैं वैसे मिसाल दे रहा हूँ, ठीक है, ये ड्यूटी लग जाती है। अब अगर भाई भाभी के अंदर बदमाशी का रास्ता खोलना चाहे और भाभी कहे कि नहीं ये हराम है, ये जिना है, ये गुनाह है, मैं तुझे इसकी इजाज़त नहीं दूंगी, तो भाई को क्या ये हक है वो ये कहे ये भाभी बड़ी गुस्ताख है देवर की? जी देवर के कपड़े धोकर दिए ठीक है, उसको नाश्ता बना के दिया ठीक है, उसके जूते पॉलिश करके दिए ठीक है, उसकी खिदमत की, छोटे भाई की माँ बन के संभाला ठीक है, लेकिन उसको अगर अपनी इज्जत में वो इंटरफेयर करने से मना करे, तो क्या देवर को ये हक है वो ये कहे ये बड़ी गुस्ताख है देवर की? अगर वो ये दावा करेगी तो झूठ होगा ना। हम कहते हैं भाई औलिया की इज्जत करना हम पे फ़र्द है, औलिया का एहतराम करना हम पे फ़र्द है, औलिया के लिए दुआए खैर करना हम पे फ़र्द है, औलिया से मोहब्बत करना हम पे फ़र्द है, लेकिन सजदा अल्लाह का हक है, किसी वली को नहीं हो सकता। जब हम ये कहें तो फिर आप कहेंगे ये बड़े गुस्ताख है वलियों के, तो आपका कहना उसी तरह है जो भाभी की इज्जत पर हाथ डाले और भाभी उसको मना करे तो वो कहे ये भाभी का गुस्ताख है। आप हमें कहते रहो, हम सब के गुस्ताख बन सकते हैं, रब के और उसके रसूल के गुस्ताख नहीं बन सकते। अल्लाह की इज्जत में, अल्लाह की इबादत में, अल्लाह की गैरत में कोई पार्टनर नहीं हो सकता, कोई शरीक नहीं हो सकता। जो काम खालिस अल्लाह के लिए कुर्बानी करना खालिस अल्लाह का हक है, मालिक के लिए इबादत करार पाई है, हम जब करते हैं अल्लाह की इबादत करते हैं। कुरान हमें हुक्म देता है फसल्ली रब्बिका वन्हर, नमाज पढ़ो अल्लाह के लिए, कुर्बानी करो किसके लिए? के लिए। ये खून किसी के लिए नहीं बहाया जा सकता, ना बकरे की न्याज बाबा जी को, ना शाह जी को, ना शेख जी को, ना हजरत जी को, ना पीर जी को, ना मुर्शिद जी को। क्यों? ये खालिस इबादत है, जब भी हम करेंगे एक अल्लाह के लिए करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया लअनल्लाह मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, जो अल्लाह को छोड़कर किसी और के लिए ज़बह करता है उस पर अल्लाह की लानत बरसती है। ये एक क्वेश्चन हमसे डिमांड है इस्लाम की कि तुम कभी भी अल्लाह के साथ शिर्क ना करना। जब तुम शिर्क नहीं करोगे, अपने दामन को बचा लोगे, तो तुमने जन्नत में जाने वाली सीढ़ी पे कदम रख लिया, ईमानदार हो गए। और जन्नत में जाने के लिए ईमान शर्त है। ईमान के बाद फिर इस्लाम हमें अमल साले की दावत देता है, नेक अमल की। तौहीद फ़ायदा मंद होगी जब हम नेक आमाल करेंगे। जहाँ भी ईमान का जिक्र आया, अमल साले का जिक्र आया। अमल साले क्या है? वेरी सिंपल डेफिनेशन, अमल साले क्या है? हर वो अमल जो खालिस अल्लाह के लिए हो,
पहली शर्त, हर वो अमल जो रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो, ये दो शर्तें आएंगी तो अमले साले करार पाएगा। इन दो में से कोई एक भी मिसप्लेस हो जाए तो अमले साले नहीं बनेगा। अल्लाह ने हमें ज़्यादा काम करने का ऑर्डर नहीं दिया है। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم جي أحسن عملا أكثر عملا तो नहीं कहा। मैं देखता हूँ थोड़े जी एक लाते खोलो के चीला कौन काटता है, कच्चे तागे नाल खूज कौन लटकता है, नहीं कहा। أحسن عملا बेहतरीन काम कौन करता है, बेहतरीन काम की डेफिनेशन क्या है। बेहतरीन काम में दो बुनियादी शर्तें हैं, वो अमल अल्लाह के लिए हो, वो अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। दो में से एक शर्त साइड पे कर दो, बड़े बड़े अमल मट्टी और रेत बन के उड़ा दिए जाएंगे। आओ मैं मिसाल देता हूँ, इस्लाम में सबसे बड़ा अमल और सबसे ज़्यादा अजर वाला अमल किया है, इंसान अल्लाह की रज़ा के लिए अपनी गर्दन कटवा के शहीद हो जाए, शहीद से बड़ा कोई अमल तो नहीं है ना। शहीद पता कहाँ होंगे, जन्नत में अर्श के साथ कंदीलें लटकी हुई हैं, उसके अंदर शहीदों की रूहें हैं, जन्नत में जहां चाहती हैं उड़ती फिरती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 100 दर्जे अल्लाह ने सिर्फ शुहदा के लिए जन्नत में रखे हैं, बड़ा अजर है। लेकिन लेकिन हदीस रसूल सुनिए, सबसे पहले जहन्नम में जिसको डाला जाएगा वो अल्लाह के रास्ते में एक मारा हुआ इंसान होगा। शहीद आएगा, उससे पूछा जाएगा क्या करके आया, वो कहेगा कातल तो फी सबीलिक हत्ता कुतिल, इतनी जंग की मैंने आपके लिए, ऐ अल्लाह आपकी शरीयत के लिए, दीन के लिए, इस्लाम के लिए मरा लड़ता रहा, यहां तक के मार दिया गया। मालिक फरमाएगा कज़बत, झूठा है तू, झूठ बोलता है, तूने लड़ाई की इसलिए युकालु लक जरी, लोग तेरे नारे मारा जी आ गया, छा गया, खा गया, पी गया, नारे मार दिए लोगों ने। तूने पब्लिक के अंदर अपनी तारीफ के लिए सारी जंग की, मेरे लिए नहीं की, तेरी नीयत अल्लाह को राजी करना नहीं था। तो पहली शर्त क्या थी अमले सालेह की, कि अल्लाह को राजी करना मकसूद हो। वो शर्त खत्म हुई तो शहीद का अमल जाया हो गया। इज़हबू बिही इलन्नार, फरिश्तों इसको उठाओ और जहन्नम के अंगारों पर डाल दो। जहन्नम की आग स्टार्ट होगी एक उस बंदे से जो अपने आप को शहीद समझता हुआ अल्लाह के पास आएगा, दूसरा वो बंदा जो कारी कुरान होगा लेकिन इस नीयत से कुरान पढ़ता है, इस नीयत से तकरीरें करता है कि लोग उसके चर्चे करें, तीसरा वो बंदा जो पैसा खर्च करता है इस नीयत से कि लोग कहें। हम करते हैं खर्चे नहीं, पाकिस्तान की मसीह पक्का भी लगवाना हो ना तो पर लिख छोड़ने, आज ही अल्लाह दिता बराए साले सवाब, वो जिन पे देना है वो तेरा नाम नहीं जानता, वो तेरे प्यू का नाम भी जानता है, अल्लाह तेरा नाम नहीं जानता। पानी का कूलर लगाया तो बराए साले सवाब आज ही अल्लाह रखा, आज ही खुदा बख्श मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह को नहीं पता। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, एक शर्त खत्म हुई, शहादत गई। और अगर ये शर्त हो, ये शर्त हो, शहादत तो बहुत बड़ी बात है। मैं हदीस सुनाता हूँ आपको, सुनिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, काफिला सफर कर रहा है और वो पड़ाव डालता है, रात का टाइम है, बिस्तर लग गए, सारे खेमे लग गए, सो गए। उनमें एक आदमी है वो भी सोने का ड्रामा करता है, लेट जाता है, जब देखता ना सारे सो गए, अब कोई नहीं जाग रहा, चुपके से उठता है, वजू करता है, मुसल्ले पे खड़ा होकर अपने रब को पुकारना शुरू कर देता है। अल्लाह इस बंदे की इस दो रकत नमाज से इतना खुश होता है कि अपने अरश पे मुस्कराता है, जैसे उसकी शान को लाइक है, लई सके मिथली ही शई, उसकी कोई मिसाल बयान नहीं हो सकती। दो रकते अमल, अल्लाह मुस्कराता है अपने अरश पे, इसकी इस हरकत को देख करके सारे लेट जाएं, सबकी आंखें बंद हो जाएं, सब सो जाएं, मुझे कोई देखने वाला ना हो, तो उस वक्त फिर मैं तन्हा अपने अल्लाह को राजी करने के लिए उठूं। हमारी हाल क्या होता है, पहले का एक दौर था जब कहा करते थे बुजुर्ग, कहा करते थे नेकी करो दरिया में डालो, करते थे ना, नेकी करो दरिया में डाल, नेकी कर खोज पाओ। अब क्या कहते हैं, नेकी करो कैमरे में डालो। आपने कई मुसलमानों को देखा, इल्ला मर रहिम रब्बी अल्लाह हिदायत, हज पे गए, उमरे पे गए, एहराम बांधा हुआ और हाथ उठा के साथ, कोई नहीं भी ना था, बोलना नहीं आता, पिक्चर इंग्लिश बना, अब पीछे काबा एहराम बांधा हुआ, हाथ उठा हुआ, हाँ जी 1 2 स्माइल शो, 1 2 3 ओके, बस किसको दिखाया है, ये ड्रामा किसके साथ है। अल्लाह के साथ भी ड्रामा करते हैं कि तवाफ के अंदर मैं अपनी तस्वीरें उतरवा रहा हूँ, लाके बैठक में लगाऊंगा, फेसबुक पे लगाऊंगा, मैं उमरा करने गया था, बेड़ा गर्क हो गया सारे उमरे का। दो रखते
नमाज चोरी छुप के पढ़ी, कोई देखने वाला ना हो, इसको देख के अल्लाह अपने अर्श पे मुस्करा रहा है। और शहादत कत्ल अल्लाह के रास्ते में इसलिए कि लोग राजी हो जाएं, वाया हो गया। एक शख्स आएगा क्यामत के दिन, खजूरों का ढेर होगा उसका, वो कहेगा अल्लाह इतनी खजूरें जिंदगी में मैंने तो कभी खर्च नहीं की तेरे रास्ते पे, ये कहां से आ गया? ऐ काश प्यारे हबीब की ये बातें इस दिल की दुनिया को यकीन की वादी तक ले जाए। प्यारे हबीब फरमाते हैं, मालिक कहेगा ऐ मेरे बंदे, तूने आधी खजूर एक फकीर को दी थी, याद कर तेरे पास एक फकीर आया था, तूने आधी खजूर दी थी उसको, याद है तुझे? अल्लाह याद है, लेकिन उस वक्त तेरी नीयत सिर्फ यह थी कि मैं अल्लाह के लिए दे रहा हूँ, कोई दिखलावा नहीं, कोई कैमरे में मूवी नहीं बन रही, कोई देख नहीं रहा, कोई रिकॉर्डिंग नहीं हो रही, कोई नहीं, सिर्फ अल्लाह को राजी, मैंने उस आधी खजूर को परवरिश करता रहा, ये सारा ढेर उस आधी खजूर का है। पहली शर्त अल्लाह राजी हो, ये शर्त है किसी भी अमल के कबूल होने के लिए, वो नमाज, वो रोज़ा, वो हज, वो ज़कात, वो जिहाद, वो सदका, वो खैरात, दुनिया का कोई अमल अमले सालेह नहीं कहलाएगा जब तक वो खालिस अल्लाह के लिए ना हो। दूसरी शर्त, वो अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ना हो। अमलों का ढेर लगा, देख सहाबी आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते क्या हुआ तुझे, बहुत कमज़ोर हो गया है। उसने कहा जी वो एक साल से मुस्तकिल रोज़ा रखा हुआ है, एक साल से मुस्तकिल तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रहा हूँ, न रात को सोता हूँ न दिन को इफ्तार करता हूँ। फरमाया अल्लाह ने तेरा कोई रोज़ा कबूल नहीं किया, जिसने हमेशा रोज़ा रखा उसका कोई रोज़ा नहीं है। एक साल के रोज़े कबूल हुए क्यों? स्टैंप नहीं है, किस चीज़ की स्टैंप? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हमारे सऊदी अरब में पता क्या होता है, मार्केट में आप जाओ ना, पेप्सी की मशीनें लगी हुई हैं, पेप्सी की, एक रियाल डालो तो सारे बटन, आपने मक्का में देखा होगा जो भाई उमरा हज करने गए, बटन ऑन हो जाएंगे, सेवन अप ले लो, कोका कोला ले लो, पेप्सी ले लो, जो मर्जी ले लो, ठीक है, क्या डालने से? रियाल। और अगर पाकिस्तानी रुपया डालो उसमें बाबा जीना वाला, तो जितनी स्पीड से अंदर जाता है उतनी स्पीड से रिटर्न आता है। पेप्सी कि ना आया है तो रियाल कोल कोई नहीं, तो पेप्सी पे मांग दे, तको ना, उठाओ अपने रुपये। क्यों? उस मशीन में कंप्यूटर फिट है, उसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ सऊदीया के साइन या उनकी स्टैंप है, उस स्टैंप के मुताबिक जो चीज़ अंदर आएगी वो कहेंगे जी अहलन व सहलन, तफद्दल अशरब पेप्सी मोया आयशा खुद ले जाओ। और अगर वो वहाँ पर बाबा जीना चला जाए, गांधी साहब चले जाए, खालदा ज़िया साहब चली जाए, या यहाँ की मलका जी का कोई वो चला जाए, तो चौक के मारता है, फट पड़े। ये स्टेट है गवर्नमेंट ऑफ सऊदीया, यहाँ पे सिक्का चलता है गवर्नमेंट ऑफ सऊदीया का। ए भाई क़यामत के दिन जो स्टेट लगेगी ना, वहाँ भी एक सिक्का चलेगा, और वो सिक्का पता किसका होगा? वाबी, देवबंदी, बरेलवी, सुन्नी, नक्शबंदी, चिश्ती, कादरी, रिजवी, सोरवर्दी, वर्दी, बगैर वर्दी, कोई सिक्का नहीं होगा इस्लाम का, एक ही सिक्का मुहम्मदुन फरकुम बैनन नास। आज सबको भूल जाओ, जो मोहम्मद का बन के आया है वो जन्नत में चला जाए। स्टैंप लेकर आओ मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि, नमाज मोहम्मदी, रोजा मोहम्मदी, हज मोहम्मदी, जकात मोहम्मदी, अमल मोहम्मदी, सूरत मोहम्मदी, लिबास मोहम्मदी, औलाद तरबियत मोहम्मदी, एक एक अमल में मोहम्मदियत को तलाश करके लाओ, जन्नत के दरवाजों से अंदर चले जाओ। और जिस पे पूरी दुनिया की स्टैंपें लगी हुई हों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मोहर ना हो, वो अमल अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगा। तो अमल सालेह के लिए बुनियादी बातें क्या हुई? एक अल्लाह की रज़ा, और दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। हमें शैतान ने एक नया जुमला है, के पे कर दियो ना जी, के अरजने, अगर सुन्नत भी नहीं है तो के अरजने, बाबा जी तो ख़त्म करवा छोड़े ने, तीजा सातवां नामा दसवां चालीसवां कौल बरसी हरज के ने, हरज दसो, कुरान ही पढ़े आने ना, तको ना, मौलवी कितना जालिम कहता कुरान भी ना पढ़ो। अच्छा ठीक है, मैं बताता हूँ हरज किया, एक रकत में कितने सजदे जी? एक रकत में कितने सजदे? दो। मैं तीसरा सजदा करूँगा तो उसमें क्या कहूँगा? दुआएँ होंगी ना, सुबहान रब्बिल आला ही कहूँगा ना, गाने तो नहीं गाऊँगा, डांस तो नहीं होगा, दुआ होगी। अब किसी मुसलमान से पूछिए ये तीसरा सजदा मुझे कहाँ ले जाएगा, जन्नत में या जहन्नम में? जी जन्नत में नहीं ले जाएगा, क्यों? मैंने तो सजदा किया अल्लाह के लिए। जवाब मिलेगा कि इबादत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ने करके दिखा दी, आपने एक रकत में दो सजदे किए, तीसरा तो हर्ज क्या हुआ कि ये अमल रसूलुल्लाह सल्लम ने नहीं किया। जो अमल प्यारे नबी ना करें वो अमल दीन नहीं हो सकता, भले आप उसको अच्छा समझ के करें,
भले आप उसको खैर समझ के करें, अगर वो अच्छा होता तो प्यारे नबी बयान करके जाते, एक रकत में तीसरा सजदा बर्बादी है अगरचि उसमें जिक्र अल्लाह का हो रहा है। अच्छा, अदान कहाँ ख़त्म होती है जी? अदान कहाँ ख़त्म होती है? आखिरी जुमला क्या है अदान का? ला इलाहा इल्लल्लाह। अब कलमा पूरा किया है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अगर कोई मौज़िन आज से ये शुरू करे जी तो अद्दा कलमा है जी, अजान तो नाकिस अधूरी रह गई है, मैं नाल अगला हिस्सा भी जोड़ के कहना अजान ख़त्म करता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, क्या ख्याल है, ये काम अच्छा है या बुरा जी? फिर बोलिए। अच्छा नहीं है, क्यों? इसने अजान में इजाफा कर दिया, वो जुमला कहा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं सिखाया। अगरचे उसने कलमा कंप्लीट किया है लेकिन इस मौके पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमल नहीं सिखाया। तो कोई ये कहे कि तीजा सातवां नामा दसवां, इसमें कुरान ही तो पढ़ते हैं, गुठलियों पे आयते करीमा ही तो पढ़ते हैं, हरज किया है बरसी करवाने में, बुजुर्गों का खतर शरीफ करवाने में हरज किया है? हम कहेंगे भाई इसमें हरज ये है, अगर ये दीन होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा खदीजा का तीजा सातवां नामा दसवां चालीसवां कौल बरसी करते, रस्म चहलम होती, और अगर प्यारे नबी करते तो इस सब के नाम अरबी अरेबिक लैंग्वेज में होते या ना होते? अभी हमने नमाज पढ़नी है तो नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? सलात। रमज़ान में आपने रोज़े रखे, रोज़ों को अरबी में क्या कहते हैं? सयाम। आप चंदा देते हैं मसाजिद में मदारिस में यतीमों को गरीबों को, अरबी में क्या कहते हैं? सदका। ठीक है, माल में से ज़कात निकालते हैं। तो जो भी इस्लामी अमल करेंगे उसका अरबी में कोई ना कोई नाम, क्यों? क्योंकि वो अमल किया है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ने, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल किया, आप अरब थे, उसका अरबी में कोई नाम है। मौलवी साहब ने कहा जी मौलवी साहब तुहानू 1000 पाउंड देसा जी गिफ्ट, तो दसो भी तीजे दी अरबी के ने तीजा करते हो कि नहीं? सातवें का ख़त्म अरबी क्या है इसकी? नावें का ख़त्म अरबी में क्या कहेंगे? चालीसवां रस्म चहलम कौल शरीफ अरबी क्या है? मौलवी मर जाएगा आपको अरबी में नाम क्यों? कहेगा है मेड इन इंडिया पाकिस्तान, तो अरबी में क्या नाम बताऊं इसका, अरबों ने तो ये काम किया नहीं। वो एक बादशाह के सामने मुनादरा हो रहा था, एक सुन्नी का और शिया का, तो सुन्नी ने क्या किया, जूती उठा के अपनी बगल में ले ली। मुनादरा ये था कि हक पे कौन है, सुन्नी या शिया? तो वो जूती उठा के ले आया और कहने लगा, शिया ने कहा देखो कितना पागल है बेवकूफ़ है, ये मुनादरा करने आया, इसको तो बुनियादी अखलाकी बातें भी नहीं पता, जूती की वो जगह ये कछ मार के आगे स्टेज पर बह गया, ये पागल नहीं है। कहते नहीं नहीं आप नहीं समझते बादशाह सलामत, असल में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में शिया थे ना वो जूती चोरी कर लेते थे, मैं इसलिए अपनी बगल में लेके आया हूँ। उन्होंने कहा पागल है तू, के पे गल करना है, उधर तो शिया है ही नहीं सन। उन्होंने कहा मुनादरा ख़त्म। मैंने यही बताना था कि उस दौर में नहीं थे, तुम बात की पैदावार हो। समझ आई मिसाल या नहीं? ये तीजा सातवां नामा दसवां अगर रसूल सल्लम ने सैयदा खदीजा का किया होता, सैयदना इब्राहिम का किया होता, अमीर हमजा सैयदुश्शहदा का किया होता, तो इसका अरेबिक लैंग्वेज में कोई ना कोई नाम होता। ये सब मेड इन इंडिया पाकिस्तान है, और अब यहाँ पे शर्त ये लगा दी, हर्ज क्या है? काम तो अच्छा है भाई, इसमें हर्ज ये है कि यहाँ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर नहीं है। तो अमले साले कीजिए तौहीद को समझने के बाद, और याद रखिए अगर कोई शख्स ये समझता है कि मैंने तौहीद को समझ लिया, और अमले साले में सबसे बड़ा अमल नमाज है। क्या अमल है? हर अमल की माफ़ी की कोई ना कोई सूरत है। मिसाल के तौर पे आप, अल्लाह ना करे आप में से कोई शुगर का मरीज़ हो, अल्लाह सबको मुसलमानों को शिफा अता फरमाए, अगर कोई शुगर का मरीज़ है तो रोज़े की छुट्टी मिल जाएगी उसे या नहीं? शुगर लो जाती है, बेहोश हो जाता है, गिर जाता है, तो फिर क्या कहेंगे उसे? भाई आप अपने हिस्से का किसी गरीब को रोटी खाना खिला दो, आपका रोज़ा माफ़। अच्छा ज़कात देनी है, भाई 7.5 तोले सोना ही मेरे पास नहीं है, मैं तो खुद गरीब हूँ, जो करता हूँ डेली वेजेस पे काम करता हूँ, रात को खा लेता हूँ, मेरे पास तो पैसा नहीं है, ज़कात से छुट्टी। हज फ़र्ज़ है मुसलमानों पर, मेरे पास तो मकान का किराया देने का पैसा नहीं है, तो हज कहाँ से करूँगा? छुट्टी। सारे अमल छुट्टी हो रहे हैं, ज़कात से जान छूट गई, रोज़ों से जान छूट गई, हज से जान छूट गई, सदका खैरात अपनी जेब पे लगाने पे नहीं है तो किसी पे क्या लगाऊंगा? छुट्टी। नमाज जी, छुट्टी मिलेगी नमाज की? जिस दिन इंडिया पाकिस्तान का क्रिकेट मैच हो तब भी नहीं छुट्टी मिलेगी, शायद अफरीदी की बैटिंग के टाइम पे भी छुट्टी नहीं मिलेगी, नमाज पे कोई छुट्टी नहीं किसी किस्म की। वो जी मैं बहुत बीमार हूँ, खड़े होकर नहीं पढ़ सकता, बैठ के पढ़ लो। वो जी टांगों में दर्द है इतना, बैठ में लेट के पढ़ लो, हाथ नहीं हिलते, आंखों के इशारों से पढ़ लो, छुट्टी। और हम तौहीद का दावा करने वाले, इल्ला मर रहिम रब्बी,
जितने भाई अब यहाँ दरस पे बैठे हैं, अपने दिल से पूछिए, ये दिल बहुत बड़ा मौलवी है। एक मौलवी मैं हूँ ना, एक ये दिल अंदर वाला दिल, ये बहुत बड़ा मौलवी है, ये सबको सच्ची बात बताता है, कोई माने या ना माने। फजर की नमाज में हमारी इस मस्जिद में इतने नमाजी होते हैं, फजर की नमाज में जमात से नसीब होती है। एक नाबीना सहाबी आए रसूलुल्लाह सल्लम के पास, कहने लगे मैं नाबीना हूँ, घर मस्जिद से दूर है, उंगली पकड़ के मस्जिद में लाने वाला कोई नहीं है, रास्ते में गड़े, दरख्त, पत्थर, जानवर, सांप, बिच्छू, मैं नमाज घर में पढ़ लूँ, नमाज घर में पढ़ लूँ। हल तस्मा निदा, एक ही सवाल मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे प्यारे नबी का नाम आए तो मोहब्बत से कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप एक मरतबा कहोगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह अपने नबी से इतना प्यार करता है, किसी का उधार नहीं रखता। मालिक फरमाता तुम एक दफ़ा कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं 10 रहमतें नकद दे दूंगा तुम्हें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछते हैं एक सवाल, हल तस्मा निदा, अजान सुनते हो? कहते जी अजान तो सुनता हूँ। कहा फिर मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम की शरीयत में इजाज़त नहीं है कि अजान सुनने के बाद तुम घर में बैठे रहो। और आज हमारे मुसलमानों की अक्सरियत, मैं जी बड़ा पक्का मुआहद है जी, कोई शिरक नहीं करना जी, कोई मेले शेले तो नहीं झोलना जी, कब्रा तो भी नहीं जाना जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ माशाल्लाह, लेकिन फजर वो दुआ कर छोड़ो जी, इंशाल्लाह अल्लाह तौफीक दे। इसने एक मिसाल दूँ, सख्त है, कड़वी है, मुझे पता है कड़वी है, लेकिन शुगर के मरीज़ को चीनी खिलाओगे तो छेती मारोगे, जल्दी मरेगा। और नीम की गोली कड़वी, करेले खिलाओ, शुगर वाला करेले देके बहुत खुश होता है जी मेरा इलाज है। तो कड़वी बात बाज़ दफ़ा इंसान की इस्लाह के लिए। जो बेनमाज है, मैं दलाइल के बुनियाद पे अल्लाह के घर में बैठ के कह रहा हूँ, जो बेनमाज है, जानवर एक गंदा जानवर है कुत्ता, जिस घर में हो रहमत का फरिश्ता नहीं आता। जो शौकिया कुत्ते पालते हैं, रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस के मुताबिक डेली उस आदमी के नामे आमाल में से एक किरात नेकिये सवाब ख़त्म हो जाता है डेली, शौकिया कुत्ता पालने वाला, एक किरात अकॉर्डिंग टू इस्लाम, कुरान और हदीस की रोशनी में एक किरात कितना होता है, जितना ओहद पहाड़ है। कुत्ता उस इंसान से बेहतर है जो बेनमाज है। दलील मांगो मुझसे, मैं दलील देता हूँ। कुत्ता बैठा है, कुत्तों के दरमियान 5-7 कुत्ते हैं, मीटिंग चल रही है उनके, उसमें उसकी माँ, उसकी बाप, उसका भाई, दोस्त यार, बीवी बेगम, बच्चे, पूरी गैंग बैठी है। जो कुत्ते का मालिक है ना, दो टांग वाला कुत्ता, 4 टांग वाला ना, मालिक 2 टांग वाला, वो उसके करीब से गुजरता है और दूर से कहता है टॉमी। टॉमी साहब उसको जब देखते हैं कि मेरे मालिक ने बुलाया है, तो वो मुड़ के अपने बाकी कुत्तों से मशवरा करते हैं, जी अम्मी जी छुट्टी देती है उधर, वो कफील सदा पे ने जाऊँ उसके पास, छुट्टी देती हो बेगम आप सुनती हो। उसने जैसे अपने मालिक को देखा तो मुड़ के पीछे नहीं देखता, देखता है पीछे, दौड़ लगाता है, उसके पाँव में गिरता है, उसके बूट चाटता है, चक्कर मारता है, दुम हिलाता है, आगे पीछे अपनी वफादारी का यकीन दिलाता है। थोड़ी देर के बाद मालिक ने कहा जा अभी खेड़ कूद जा, चला जा। वो वापस आके बैठ गया। बाकी कुत्ते उसे कहें बड़ा बेवकूफ़ है तू यार, के पे करना है ग्राइयों छड़ के किधर बंदे दे मगर टुर पे हैं, असा तेरे रिश्तेदार सा ना, दोस्त सा, एक अच्छी बली मीटिंग पे चल दी सी, दरमियान चुट के और टोमी किया तो चला गया, क्यों गया? तो कुत्ता जवाब में क्या कहेगा? नाराज ना हो, तो मेरे अब्बू थे, भाई थे, बहन थी, बीवी थी, बेगम थी, खाला, मामू, फूफी, सारे थे, जिसने बुलाया वो मेरा मालिक था। जिसने बुलाया वो कौन था बोलो? वो मेरा मालिक था। जब मालिक बुलाए तो दोस्तों से छुट्टी नहीं ली जाती, जब मालिक बुलाए तो भाइयों से पूछा नहीं जाता। मैं अल्लाह का वास्ता देके आपसे पूछता हूँ, जब हैया अला सला हैया अला फला, फजर की अदान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम आवाज़ा पड़ता है, ये किसकी तरफ से पड़ रहा है बोलिए, किसकी तरफ से, कौन बुला रहा है, कौन फलाह का नारा, कौन फलाह के वादे कर रहा है? अल्लाह की तरफ से आवाज आ रही है, मालिक की तरफ से मुकर्रर करदा मुअज्जिन अदान दे रहा है। और जब मैं वो अदान सुन के अपने ऊपर कंबल डाल के दरवाज़ा बंद करके करवट बदल के सो जाऊं, तो क्या वो जानवर मुझसे अच्छा नहीं, दो टाइम की हड्डी रोटी खा के मेरे कदमों में घूमता है, और मैं उस खालिक की आवाज़ पे नहीं उठता जिस खालिक ने पानी के गंदे कतरे से मुझे पैदा किया माँ के पेट में, 9 महीने मुझे रिज़क दिया माँ के पेट से निकाला, माँ की छातियों पे दूध की नहरें बहाई, मैं उस अल्लाह का आवाज़ा सुन के फिर ना उठूँ तो मुझसे कौन बेहतर है?
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जी चाहता है अपने मुसल्ले पे किसी और को खड़ा करूं और ख़ुद मोहल्ले में निकल जाऊं, जो मस्जिद में नहीं आते, नमाज़ पढ़ते हैं घर में पढ़ते हैं मस्जिद में नहीं आते, मेरा जी चाहता है मैं लकड़ियाँ उनके घरों पर डाल के आग लगा दूँ, वो घर जल जाएँ, वो घर वाले जल जाएँ, मुझे सिर्फ दो किस्म के इंसानों का ख़तरा है, एक औरतें घर में होती हैं, एक बच्चे घर में होते हैं। बच्चों पे मस्जिद में आना फ़र्द नहीं है जब तक बालिग ना हो जाएं, औरत पे मस्जिद में आना फ़र्द नहीं है। अगर औरतें और बच्चों का खदशा ना होता तो मैं तुम्हारे घरों को जला देता, जो घर वाले घर में नमाज़ पढ़ते हैं मस्जिद में आके नहीं पढ़ते। इंसान ये समझे मैं बड़ा मुवाहिद हूँ और फजर की नमाज़ का मुस्तकिल तारिक रहे तो वो सोचे कि उसके अल्लाह के साथ उसकी दोस्ती में कुछ कमी है। क्यों? अगर अल्लाह से प्यार हो तो इंसान उठता है उसको राज़ी करने के लिए। आपने एक जुमला बड़ा मशहूर सुना होगा, जी ये काम करें तो लोग क्या कहेंगे, ये काम करें तो लोग क्या कहेंगे, ये काम करें तो लोग क्या कहेंगे, सुना ना ये जुमला? और लोग भी इतने बदमाश हैं, दुनिया के किसी काम पे ताना नहीं देते, इस्लाम पे ताना देते हैं। मिसाल दूँ, किसी का बाप मोची है, मोची समझते हैं ना, वो बूट पॉलिश करने वाला, किसी का बाप मोची है, उसने पेट काट काट के बचा बचा के अपने बेटे को FSC करवाई, मेडिकल करवाया, MBBS डॉक्टर बन गया। अब वो डॉक्टर क्लिनिक पे बैठा है और उसके हाथ में कलम है और वो डॉक्टर साहब है, बाहर बोर्ड लगा हुआ है क्लिनिक का। कोई बंदा आके उसे ताना देगा, तेरा प्यो तो मोची सी, तू डॉक्टर क्यों बन गया, कमलिया प्यो तो दीन छोड़े है, कोई कहेगा उसे? किसी का बाप टैक्सी ड्राइवर था और उसने बेटे को इंजीनियर बना दिया, तो उस इंजीनियर को कोई ताना देगा? तेरा प्यो तो टैक्सी पे चलाता सी, तू ये तो इंजीनियरिंग पे करना है, कमला प्यो दा दीन छोड़, कोई कहेगा? शैतान ऐसा दुश्मन है हमारा, दुनिया के किसी मसले पे बाप हमारे लिए दलील, दुनिया के बाप बेटे की मिन्नत कर ले, बेटा वो फूफी दी धी नाल शादी कर गए, मेरी भैन है ना, तो मेरी भतीजी है, तो ना उस बेटे की आँख लड़ी हुई हो खाला की बेटी से, बाप तरले भी कर ले, अब्बा जिंदगी मैं गुजारनी के तू गुजारनी, के पे करना है, मैं खाला दी धी नाल कर सा, मैं पुप्पी दी धी नाल नहीं करना। नहीं मानते ना, दुनिया के किसी मसले में बाप दलील नहीं। और जब इस्लाम की बात आए, किसी का बाप कब्र पे सजदा करता हो, कब्र का तवाफ करता हो, गैरुल्लाह को पुकारता हो, अल्लाह की जात व सिफात व इबादत में शरीक करता हो, और उसे कहो जी ये 11वीं देड़ा आराम है ना देसो, अब्बू की आंख सी जी, प्यो दा दीन छोड़ बैठे हैं, दुनिया में ये हुज्जत नहीं, यहाँ इस्लाम में ये हुज्जत है। इस्लाम में हुज्जत ये है कि अल्लाह ने जो कुरान उतारा है, मोहम्मद ने जो हदीस बयान की है, उसके अलावा किसी की बात अथेंटिक नहीं है। हम सब का एहतराम करते हैं मोहम्मद के एहतराम के बाद करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपनी नमाज़ों का ख्याल कीजिए, अगर इंसान मुस्तकिल नमाज का तारिक हो वो वादिय ईमान में नहीं रहता। रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, बैनल कुफ्र वल अब्द तरक सला, जो नमाज को तरक कर देता है ये वादिय ईमान से निकल के वादिय कुफर में चला गया। मन तरक सला मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने जानबूझ के नमाज छोड़ दी, जानबूझ के मोबाइल पे कॉल आ गई या वो कॉल में ऐसा बिजी है कि अदान हो गई, नमाज हो गई, वक्त गुजर गया, क्रिकेट मैच में फुटबॉल मैच में ऐसा बिजी है, ड्राइविंग करने में ऐसा बिजी है, दुनिया के काम काज में ऐसा बिजी है कि वो अल्लाह मालिक की तरफ से आए हुए वादे को भूल गया, नहीं अदा किया, ये ईमान से वादे कुफर में चला गया। आखिरी बात कह के अपनी बात ख़त्म करता हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ में पत्थर पड़े हैं, लहूलुहान हुए, ज़ख्मी हुए, गिर गए, होश आया, सामने जिब्राइल को देखा, पहाड़ों के फरिश्ते को देखा, उन्होंने कहा जी इजाज़त दीजिए इस पहाड़ के फरिश्ते को, ये दो पहाड़ों को उठाएगा, अहले ताइफ को पीस के रख देगा, आटा बना देगा, इन्होंने जो जुल्म किया है या रसूलुल्लाह सल्लम आप पर, अल्लाह ने इनको देख लिया है और अल्लाह ने भेजा है, अब इजाज़त दीजिए। नबी ज़ख्मी हुए, पत्थर खाए, लहूलुहान हुए, मेरे रसूल का मुबारक कीमती पाकीज़ा लहू इस धरती पर गिरा, ताइफ की वादी पर गिरा, लेकिन नबी ने बद्दुआ जी क्या कहा? अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, कुर्बान जाऊँ रहमतुल आलमीन की रहमतों पे, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे दे, ये मुझे जानते नहीं हैं, ये पत्थर मारने वालों को पता नहीं है कि मैं कौन हूँ, और इनको पत्थर गिराने पहाड़ गिराने की बात ना करो, ये ना सही, इनकी आने वाली नस्लें ज़रूर ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करेंगी। वही नबी हालत जंग में है और कुफार ने इतना शदीद अटैक किया है कि आप नमाज ना पढ़ सके और नमाज का वक़्त निकल गया, जब मुसल्ले पे नमाज कज़ा करने पढ़ने के लिए दोबारा खड़े हुए, जिस रसूल ने ताइफ में सर फड़वा कर लहू लुहान होकर पत्थर खाकर गालियाँ खाकर बद्दुआ नहीं दी थी, वो मुसल्ले पे खड़े होकर बद्दुआ दे रहे हैं, अल्लाह इन काफिरों के घरों को, इनके पेटों को, इनकी कब्रों को, औ कमा काल अलैहि सलातु वसलाम, जहन्नम की आग से भर दे, इन्होंने हमें नमाज से रोक दिया।
जख्मी हुए तो बद्दुआ न दी, नमाज फौत करवा दी तो बद्दुआ दे रहे हैं कि इनकी कब्रों को भी आग से भर देने हमें, इन्होंने हमें नमाज से छोड़ दिया। तो प्यारे भाई, आप इस देश में रहते हुए इस्लाम के सफ़ीर हैं, इस्लाम के सफ़ीर हैं आप इस्लाम का मॉडल हैं, आप इस्लाम की चलती फिरती तस्वीर हैं। अपने अमल से कोई ऐसा अमल ना कीजिए कि वो इस्लाम की बदनामी का ज़रिया बने। एक यहूदी अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के पड़ोस में रहता था, किसी ने कहा मकान बेच दो, ये मकान हमें बेच दो। कहा 2000 दिरहम लूँगा इस मकान की कीमत। कहा 2000 दिरहम, इसकी वैल्यू तो 1000 दिरहम है। कहा 1000 दिरहम तो मकान का मांगता हूँ, 1000 दिरहम अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के पड़ोस का मांगता हूँ, जिसकी जब भी खुशी का मौका आता है, जो अपने बच्चों को खिलाता है वो मेरे बच्चों को भी खिलाता है, घर में गोश्त बनाता है तो पानी ज़्यादा डाल देता है, एक डोंगा मेरे घर में भी भेज देता है, जो इसके घर में पकता है वो मेरे घर वाले खाते हैं, जो इसके घर वाले पहनते हैं वो मेरे घर वालों को मिलता है। 1000 दिरहम तो मैं मांग रहा हूँ दीनार मकान की कीमत, और 1000 दिरहम मांग रहा हूँ मैं अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के पड़ोस की कीमत। आप इस्लाम के सफ़ीर हैं, आप इस्लाम के पैगंबर हैं, यहाँ पर अपने अमल से अपने किरदार से कोई ऐसी हरकत ना करें कि इस्लाम पे हरफ आए कि मुसलमान ऐसे होते हैं, बल्कि अपने आप को इतना पोलाइट रखें, इतनी मोहब्बत और अंदाज में इन लोगों के साथ वक़्त गुजारें कि आपके किरदार को देखकर ये मुसलमान हो जाएं, आपके आमाल को देखकर ये मुसलमान हो जाएं, आपके हुस्ने सलूक को देखकर ये मुसलमान हो जाएं। यहाँ पे रहते हुए इस्लाम पे अमल करना, इस्लाम के लिए मेहनत करना, इस्लाम के लिए जीना, ये आपकी इंतहाई अहम जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी है। क्यों? ज़िंदगी गुजर रही है, अल्लाह ने सवाल करना है हमसे, जवानी कहाँ गुजार के आया, ज़िंदगी कहाँ गुजार के आया, पैसा कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च करके आया। ये सवाल ऐसे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस वक़्त तक बंदा इंसान अपने कदमों को अल्लाह के सामने से हिला नहीं सकेगा जब तक इन सवालों का जवाब नहीं देगा। कहाँ से आया, कहाँ लगाया, ज़िंदगी और जवानी कहाँ पे खर्च करके आया। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमें ज़िंदा रखे तो इस्लाम पे रखे, मौत दे तो इस हाल में दे। अल्लाह हमसे राज़ी हो, हम अपने अल्लाह से राज़ी हों, हम इस्लाम के लिए कुछ कर गुजरे हों, हमारी जान, हमारा माल, हमारी सेहत, हमारी सलाहियतें, हमारे कलम, हमारी ज़ुबानें अमानत हैं अल्लाह की तरफ से दी हुई। इन अमानतों के बारे में आपसे सवाल होना है। आपको अल्लाह ने माल दिया है, ये माल मस्जिद बनाने के लिए खर्च हुआ, ये माल अल्लाह का घर बनाने के लिए खर्च हुआ, ये माल इस्लाम को फैलाने के लिए खर्च हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में एक तीर 3 बंदों को जन्नत में लेकर जाएगा, बनाने वाला, ख़रीदने वाला, चलाने वाला, अल्लाह की शरीयत के लिए, अल्लाह की दीन की मदद के लिए, ये 3 चीज़ें उसको जन्नत में ले जाएंगी। इसी पे कियास करते हुए मिसाल देता हूँ, कुरान पाक का एक ट्रांसलेशन नुस्खा आपके पास है, तर्जमा करने वाला, प्रिंट करने वाला, ख़रीद के किसी मुसलमान को गिफ्ट देने वाला, किसी इंसान को गिफ्ट देने वाला जो इस्लाम में दाखिल हो जाए, उसको पढ़ने की वजह से, वो कैसेट हो, वो किताब हो, वो CD हो, वो कुरान हो, वो कोई अच्छी चीज़ हो जिसके ज़रिए इस्लाम फैल रहा है, 3ों को जन्नत में ले गया। मेरा फ़र्ज़ है मैं अपनी उंगलियों पे गिनती करूं, मैंने अपने माल को, मैंने अपनी सलाहियतों को, मैंने अपनी ज़ुबान को, मैंने अपने हाथों को कितने लोगों को इस्लाम की रोशनी पहुंचाने का ज़रिया बनाया, कितने लोग मेरी वजह से दीन इस्लाम की नेमत से सरफराज हुए। क़यामत के दिन आपका पलड़ा लगेगा, याद रखिए जितने लोग आपकी वजह से इस्लाम में आए उन सब की ज़िंदगी भर की नेकियाँ आपके पलड़े में होंगी। ये असल कमाई है, ये कमाई नहीं है कि आपने प्लाट कितने ख़रीद लिए, मकान कितने बना लिए, कोठियाँ कितनी हो गई, कारें कितनी हो गई, गोल्ड कितना इकट्ठा कर लिया, ये तो मरते ही गैरों का है, वारसों का है, तकसीम हो जाएगा। आपकी असल कमाई ये है, मेरी वजह से कितने लोग मुसलमान हुए, मेरी वजह से कितने मुसलमान हकीकी मुसलमान बने, मैंने इस्लाम को फैलाने में क्या किरदार अदा किया। अगर कुछ किया तो अल्लाह के यहाँ उसका बदला पाएंगे, और अगर नहीं तो ये नेमतें अल्लाह ने दी हैं, इन नेमतों का अल्लाह ने सवाल करना है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें हक पे कायम रखे, हक फैलाने वाला बनाए, ज़िंदा रखे इस हाल में कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक की खिदमत करने वाले हों, मौत आए इस हाल में हमारी ज़ुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह निकल रहा हो और हमारी रूह अल्लाह की जन्नतों की तरफ परवाज़ कर रही हो। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم।
दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, गर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। माशाल्लाह पहली मर्तबा बिल मुशाफा ज़िंदगी में शेख तौसीफ़ुर रहमान साहब हफ़िज़हुल्लाह से सुनने की सआदत और शर्फ़ हासिल हुआ। हम अल्लाह तबारक ताला का शुक्र अदा करते हैं और इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस मस्जिद को और यहाँ के सामईन को, बुज़ुर्गों को, नौजवानों को, ख्वातीन व हज़रात को आपने शर्फ़ और सआदत बख्शी। और इस सिलसिले में जितने भाइयों ने कोशिश की है उन सब को भी अल्लाह तबारक ताला जज़ाए खैर अता फ़रमाए। और मौलाना मोहतरम ने तौहीद और सुन्नत के ताल्लुक से, और आखिर में हम लोग जो तौहीद और सुन्नत का दावा करते हैं, जो नमाज़ों में कोताही करते हैं, उसकी तरफ भी तवज्जो दी। अल्लाह मुझे और आप सबको हकीकी मानों में नमाजी बनाए, मौहीद बनाए, मुत्तबे सुन्नत बनाए। हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। आप तमाम से गुजारिश है कि जहाँ भी मौलाना मोहतरम के खिताबात हों तशरीफ़ ले जाएँ। खुसूसन 24 अगस्त को इतवार के दिन आप ना भूलें कि इंशाल्लाह ग्रीन लेन में जो 37वीं सालाना कॉन्फ्रेंस होने वाली है 11 बजे से 7 बजे तक, उसमें भी इंशाल्लाह शेख साहब का खिताब होगा। आप ज़रूर तशरीफ़ लाइए। अब मैं आखिर में रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे बिरादर अजहर अल्ताफ़ साहब से कि कुछ इंग्लिश में। कोई सवाल पूछना है तो शेख साहब से पूछिए। जज़ाकुम अल्लाह। نحث على هذه السنة أو شلون؟ يعني تركوه بشكل عام. تركوه؟ ما يدرون تجد الرجل يتزوج امرأتان أو امرأة راضية. وأنت ما شاء الله كم تزوجت؟ واحدة. الله أكبر. بارك الله فيك. بارك الله فيك. رد السؤال بالأردن. भाई ने सवाल किया है कि यहाँ पर रह के लोग यहाँ के मसाइल की तकलीद करने लग गए हैं और इस्लामी तरीक़ाकार को भुला दिया है, और उसमें उन्होंने जो मिसाल दी है वो एक से ज़्यादा शादी की मिसाल दी है। लगता करो लड़के आया आज बूढ़ी को। तो असल बात ये है कि कुफार की तकलीद करना जायज़ नहीं है, कुफार की तकलीद करना जायज़ नहीं है किसी मसले में। कुफार की तकलीद करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी शदीद वईद बयान की है उस शख्स के लिए जो कुफार की तकलीद करता है। आपने फरमाया मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाहबत इख्तियार करता है वो उन्हीं में से है। उन जैसी शक्ल व सूरत बनाए, उन जैसा लिबास इख्तियार करे, उनकी ईदों में शिरकत करे, उन जैसे अकायद अपनाए, वो उनमें से हम में से नहीं, फिर वो उन्हीं के साथ उठाया जाएगा। रहा मामला शादी का, तो दूसरी शादी की इस्लाम ने इजाज़त दी है, दूसरी शादी की इस्लाम ने इजाज़त दी है, फ़र्द किसी पे नहीं की, किसी पे फ़र्द नहीं है, इजाज़त है। कोई करना चाहे तो इजाज़त है उसको, लेकिन शर्त बड़ी शदीद है। जिसने दूसरी शादी की और अदल इंसाफ नहीं किया, वो क़्यामत के दिन उठाया जाएगा, उसकी एक साइड फालिज ज़दा होगी। दूसरी शादी बड़ी ख़तरनाक वादी है, जिसमें उतरने के लिए लाजिम है कि इंसान अदलो इंसाफ के पैमानों का ख्याल रखे। ये नहीं है कि वो शादी कर ले और फिर बीवी के हकूक़ अदा ना करे। एक पहले कर ली, उसके 5-7 बच्चे हो गए, तो फिर एक दूसरी मिल गई, अब उसका कोई बच्चा नहीं, तो 24 घंटे वो ही घर पर आ रहा है, उस बेचारी को ख़र्चा भी नहीं मिलता और वो रोती और रुल जाती है। और अक्सर ऐसे होता है, दूसरी करके पहली को लोग भुला देते हैं। अगर करें तो शर्त है इंसाफ, इंसाफ पैसे में, इंसाफ वक़्त में, इंसाफ बारियों में। आपको ये नहीं कि एक के लिए आपने सूट लिया तो 50 पाउंड का ले लिया और दूसरी के लिए लिया तो जो 10 पाउंड का बैठी जी गई, वो मेरी बड़ी अच्छी बीवी जी, कुछ नहीं कहती, वो तो कुछ नहीं कहेगी, ऊपर से जूते पड़ेंगे।
वहाँ बहुत पिटाई होगी। तो ये फ़र्ज नहीं है कि हर शख्स ही दूसरी शादी करे, लेकिन अगर कोई करे तो किसी मुसलमान औरत को जायज़ नहीं है कि अपने खाविंद को इस काम से मना करे जो राइट उसको अकॉर्डिंग टू इस्लाम मेरे अल्लाह ने दिया है। लेकिन मर्द उस पर लाजिम है कि अदल व इंसाफ के पैमानों को बराबर रखे। 500 रुपए इधर खर्च दे रहा है तो 500 ही उसको इधर देने हैं, जितना टाइम इधर गुजारता है उतना ही टाइम उधर गुजारना है, तो बराबरी करे। दिल की मोहब्बत का मामला अलग है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह मेरा दिल आयशा की तरफ ज़्यादा झुकता है, मुझे इस पर ना पकड़ना। क्यों? दिल की मोहब्बत जो जितनी खिदमत करेगी उतनी मोहब्बत पा लेगी, और जितनी जो लड़ाई झगड़ा करेगी उतना इंसाफ दिल से, लेकिन दुनिया के नान नफके के अंदर वो बराबरी करेगा। भाई ने पूछा है तसव्वुफ़ क्या है, क्या इस्लाम इसकी तालीम देता है। इस्लाम कंप्लीट हो चुका कुरान और हदीस की शक्ल में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी के अंदर, और उस ज़िंदगी में तसव्वुफ़ का कोई कंसेप्ट नहीं है। तसव्वुफ़ इब्तदा में कहा जाता था ज़ुहद और तक़वे को, जो सूफ़ का लिबास पहनते थे और मुत्तकी इंसान बनने की कोशिश करते थे, और उसके ऊपर ये लफ्ज़ बोला गया। फिर इसके अंदर नज़रियात दाखिल हुए और वो नज़रियात बातिल थे। वहदत अलवजूद का नज़रिया सूफिया ने अपनाया, वहदत अशहूद का नज़रिया अपनाया, हलूल का नज़रिया अपनाया, फ़ना अलफना का नज़रिया अपनाया। तो ये तमाम नज़रियात कुरान और हदीस के साथ इस तरह टकराते हैं। वहदत अलवजूद का अकीदा जिसको इब्ने अरबी ने राइज किया, वो इसके ज़्यादा बड़ा दाई बना। उसने कहा अब्दु रब्बुन वल रब्बु अब्दुन या लैता शिअरी मन अल मुकल्लफिन कुल्तु अब्दुन फ़ज़ाका रब्बुन औ कुल्तु रब्बुन अन्नी युकल्लफ। बंदा खुदा है, खुदा बंदा है, हर चीज़ ही वही है, जिसको देखो वो अल्लाह है। अल्लाह ही की नऊज़ु बिल्लाह मुख्तलिफ़ सूरतें हैं। तो किसी मौलवी ने उठकर ऐलान कर दिया अनल हक, मैं अल्लाह हूँ, अल्लाह मेरे अंदर हलूल कर चुका है, मैं अल्लाह में फ़ना हो चुका हूँ। तो ये तमाम सूफिया के अकायद बातिल अकायद हैं, कुरान और हदीस की ज़िद हैं, बल्कि कुफर के अंदर ये अकायद यहूद व नसारा के अकीदों से ज़्यादा ख़तरनाक है कि हर चीज़ को अल्लाह मान लिया जाए। आपने पाकिस्तान के कव्वाल सुने होंगे, इधर भी तू है उधर भी तू है, मस्जिद में तू है, मंदिर में तू है, मैखाने में तू है, शराब खाने में साकी की शक्ल में भी अल्लाह है, मंदिर के अंदर सनम की शक्ल में अल्लाह है, कहीं और भी किसी और शक्ल में अल्लाह। ये सब कुफरी अकायद हैं जिसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह तन्हा है, यकता है, कोई चीज़ इस दुनिया में अल्लाह की सूरत में नहीं आई। खालिक और मखलूक में डिफरेंस इस्लाम सिखाता है, और खालिक और मखलूक में फ़र्क को ख़त्म कर देना तसव्वुफ़ सिखाता है। तो ये तसव्वुफ़ कुफ्रिया अकीदा है जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। भाई देना नहीं है, वो सवाल पूछ रहे हैं। हाँ। जी आपका पैसा इनके पास है और आपके ऊपर कर्ज भी है, आपके ऊपर किसी का कर्जा भी है और आपने इनसे लेना भी है, लेकिन जो आपके ऊपर कर्ज है कि आपके पास कोई और चीज नहीं है वो कर्ज उतारने के लिए, कोई और चीज आपके पास नहीं है, और ये जो पैसा आपने लेना है इसके मिलने की उम्मीद है या डूब गया? चांसेस हैं। हाँ, अगर चांसेस है तो अब इसकी ज़कात देंगे। नहीं, आपने जो लेना है किसी से उस पर आपने ज़कात देनी है। वो जो देना है वो तो आप पे कर्ज है, जो आपकी प्रॉपर्टी पड़ी है और साल हो गया और वो मिलने के चांस हैं कि मिलेंगे तो उस पर ज़कात है। वो अपने जिसने आपका 5,000 देना है, जो उसकी प्रॉपर्टी, वो अपनी प्रॉपर्टी पे खुद देगा, आपने अपनी प्रॉपर्टी पे देनी है। जो आपकी चीज़ है उस पर साल पूरा हो जाए और वो नसाब को पहुँचे तो उस पर ज़कात। जी, साल पूरा हो और वो उस मेयार को, उस मकदार को पहुँच जाए जिस पर ज़कात है। उसकी मार्केट वैल्यू लगाएगा वो, जो हाँ अपनी प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू लगाएगा, जो उसकी मार्केट वैल्यू है उस वक़्त उस पर वो ज़कात देगा। जी।
Okay, we have to bring the session to a close shortly, and we can take one or two questions from the brothers. If any brothers want to ask a question in English, I'll do my best to translate for the Sheikh. Harun? Sadly, we find many of the Ahlul Hadith brothers, when it goes to praying in the masjid, they'll find the local masjid, which might be a Deobandi, and most likely it is a Deobandi masjid, and they won't travel the extra 5 minutes to go to Ahlul Hadith masjid. What advice do you give to those brothers who are Ahlul Hadith and pray behind Deobandi masjid? The other thing is that what makes it worse for us, when we say we don't pray behind the Deobandis, these same people turn around and say, well, Sheikh Sudais and Sheikh Shireen come, and you people take him to the Deobandi Masajid as well. So it makes it difficult for us to challenge that. भाई ने नमाज पढ़ने के बारे में सवाल किया है कि अहले ईमान अहले तौहीद की मसाजिद होने के बावजूद बाज़ लोग वो 5 मिनट वॉक पे या 5 मिनट की ड्राइव पे जो अहले तौहीद की मसाजिद है वहाँ नहीं जाते, बल्कि अहले शिर्क और अहले बिदत के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं, तो क्या वो नमाज़ पढ़ना जायज़ है? प्यारे भाई, जिसके अकीदे में शिर्क है उसके पीछे नमाज नहीं होती। मोटा कानून, असूली बात, जिसके अकीदे में शिर्क हो उसके पीछे नमाज नहीं होती। जो कब्र पे सजदा कर रहा है, जो कब्र का तवाफ़ करता है, जो गैरुल्लाह को पुकारता है, जो मुर्दों से मदद मांगता है, जो उनको हाजत रवा मुश्किल कुशा समझता है, जो अल्लाह के अलावा किसी और को इल्म गैब का मालिक समझता है, गैबदान जानता है, जो तसव्वुफ़ के कुफरी अकायद पे है, जो वहदुल वजूद का अकीदा रखता है, जो मुर्दों के बारे में यकीदा रखे ये अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं, इनकी कब्रों पे जाके जो कहा जाए जो मांगा जाए वो अता करते हैं, वो तसर्रुफ़ करते हैं, उनको दुनिया के सारे हालात का इल्म है, वो जानते हैं कब्र पे कौन आया है कौन नहीं आया, उसकी क्या हाजत और क्या परेशानी है, और वो उसको सॉल्व करते हैं। ये तमाम अकायद तौहीद और सुन्नत के मुनाफी अकायद हैं, इनके पीछे नमाज नहीं होती। मिसाल दे के समझाता हूँ। अभी आप दरस से फारिग होंगे, अपने अपने इलाके को अपने अपने घर को जाएंगे, आप रोड पे आए, एक टैक्सी ड्राइवर आप देखते हैं, वो टैक्सी वाला बैठा है और आप कहते हैं मैंने घर जाना है तो मुझे घर छोड़ दीजिए। वो कहते हैं जी बैठिए और इंशाल्लाह मैं आपसे कोई पैसे नहीं लूँगा, फ्री लेके जाऊँगा। आप एक इस्लामी दावा सेंटर से वापस आए हैं तो मैं आपको ड्रॉप करता हूँ। अब बैठने लगे तो आपने गौर से देखा तो वो जो टैक्सी ड्राइवर था ना, वो अन्ना सी, अन्ना अन्ना समझते हो जी, अंधा था, आंखें नहीं थी उसकी। बैठोगे उसकी गाड़ी में जी? क्यों? कुछ लोग कहते हैं जी वो ना अपना काम करना है, तो उसे अपना करना है, तुझे ठेकेदार हो दे, दलाइल देते ना टूटी फूटी घिसी पीटी दलीलें, उसने अपना काम करना वो पड़ रहा है उसकी, हो ना हो आपकी तो हो गई, तो उसने अपना काम करना है, ड्राइव करनी है, आपने बैठना है, आपका अपना काम है, उसका अपना काम है। ये मरसी तो मारसी जी, कैसे करते हो, खुद भी मरेगा मुझे भी मारेगा। तो अंधे ड्राइवर की गाड़ी में सफ़र नहीं करते ना, क्या करते हैं? नहीं करते। जो तौहीद को नहीं समझता, शिर्क करता है, वो ईमान का अंधा है, वो तौहीद को नहीं समझता, लिहाजा उसके पीछे नमाज नहीं होती। और फिर इमाम इब्ने सीरीन रहिमहुल्लाह फरमाते हैं ये दीन अमानत है, आप किससे ले रहे हो इसका ख्याल कीजिए। नमाज का वक्त हो गया, इंशाल्लाह फिर बात करते हैं। ओके इंशाल्लाह। फाइनली वेरी क्विकली बिफोर द अज़ान, द शेख विल बी एट ओल्डब्री फाउथ फाउंडेशन ऑन वेंसडे, सो इंशाल्लाह यू कैन कैच हिम देयर। ओके जज़ाकअल्लाह खैर फॉर कमिंग, एंड शेख साहब हैड अ वेरी हेवी स्केड्यूल टुडे, ही हैज़ ट्रैवल्ड ऑल द वे फ्रॉम लंदन, वी पिक्ड हिम अप फ्रॉम रेडिंग, so it must be quite tired and exhausted, so jazakallah khair for your time and your effort in attending Dolly today. Assalamu alaikum warahmatullah. Inshallah. Sorry? 7:30 inshallah at Albury Faith Foundation on Wednesday.